200 गोताखोर अंडमान निकोबार के समुंदर के अंदर तिरंगा लहरा रहा है। 60 बाय 40 मीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड अंडमान निकोबार ने दुनिया को दिखा दिया। हम अपने देश पर कितना गर्व करते हैं, लेकिन एक सवाल है, जिस देश के लिए समुंदर के नीचे तिरंगा लहराते हैं, क्या उस देश के जंगल बचाने के लिए भी उतनी ही हिम्मत है? 1 करोड़ पेड़, 160 स्क्वायर किलोमीटर रेन फॉरेस्ट, सब खतरे में है डेवलपमेंट के नाम पर। अगर इंडिया के लंग्स ही काट दिए गए तो गर्व किस बात का? तिरंगा सिर्फ लहराना नहीं, उस देश को बचाना भी होता है। ग्रेट निकोबार को बचाओ। ये सिर्फ जंगल नहीं, इंडिया का फ्यूचर है।